यत्ती भाई मजा आ गया, शुद्ध हो गए आज तो। आज शाम को गंगा आरती में भी चलेंगे। यत्ती भाई क्या नजारा है, यहाँ आके सच्ची शांति मिलती है। देखिए दोस्तों कैसी दिव्यता है यहाँ, जैसे खुद माँ गंगा सामने आकर आशीर्वाद दे रही हो। जय माँ गंगे। क्यों येटी भाई, अब केदारनाथ घूमने चलें? क्या है भाई साहब, ये बस नहीं रोलर कोस्टर है। मौजा ही मौजा। क्यों यति भाई? दोस्तों ये जो ढाबे वाली मैगी है ना, बाबा के प्रसाद जैसी लग रही है। यति भाई तो देखो समाधि में चले गए। अरे बस छूट गई, रुक जाओ बस वाले भैया। यति भाई मैगी छोड़, बस पकड़। दोस्तों सांस फूल रही है लेकिन दर्शन जरूर करेंगे। बाबा केदार का बुलावा आया है। जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आज हम पहुंचे हैं बाबा केदारनाथ के दरबार में। नमः शिवाय।